Hello and welcome everyone. In this video, we are going to discuss about historical introduction in microbiology. First, we will go through the definition of microbiology. So basically, medical microbiology is the branch of medicine that deals with the study of microorganisms and their role in human health and disease. तो microbiology एक branch है medicines की, जिसमें हम microorganism के बारे में पढ़ते हैं, उनका ह्यूमन की हेल्थ में क्या रोल है और क्या क्या डिसीजेज़ वो प्रोड्यूस कर सकते हैं, ये सब हम मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ते हैं. नेक्स्ट इज दे आर फोर काइंड्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म दैट कॉज इन्फेक्शियस डिसीज. फर्स्ट इज बैक्टीरिया, सेकेंड इज फंजाई, थर्ड इज पैरासाइट एंड अनदर वन इज वायरसेस. The branches of medical microbiology are as follows. These are the branches of microbiology. So first is general microbiology. In general microbiology, one can study about the general properties of microorganism such as bacterial morphology, sterilization and disinfection, culture media, identification methods and bacterial genetics, etc. Immunology, it is the study of immune system. Bacteriology, study of bacteria is called bacteriology. Study of viruses is called virology. Study of fungi is called mycology. Study of parasites is called parasitology. And parasite has two arms. That means parasite is divided into two parts. That one is protozoology and another is helminthology. In protozoology, we study about the protozoas. And the study of helminths is called helminthology. Next, here some contributors are given that helps in the development of medical microbiology. So first is Anthony Phillips van Leeuwenhoek. He was the first scientist who discovered bacteria and other microorganisms and named those small microorganisms as little animalcules. ये फर्स्ट साइंटिस्ट थे जिन्होंने बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को देखा था और उन्हें जो इन्होंने पहला नाम दिया था वो था लिटिल एनिमाक्यूल्स. नेक्स्ट थिंग इज दैट ही कंस्ट्रक्टेड द सिंगल लेंस माइक्रोस्कोप. तो जो पहला सिंगल लेंस माइक्रोस्कोप का कंस्ट्रक्शन था ये एंटनी वॉन लीवेनहॉक को जाता. ही वॉज द फर्स्ट साइंटिस्ट हु कंस्ट्रक्टेड द सिंगल लेंस माइक्रोस्कोप. हियर इज द इमेज ऑफ एंटनी Phillips van Leeuwenhoek given. It is the important thing according to the entrance exam, क्योंकि entrances में सिर्फ image दे दी जाती है और नीचे पूछा जाता है कि ये कौन है. So please guys concentrate on it. Next is Edward Jenner. Edward Jenner developed the first vaccine of the world, that is called smallpox vaccine. He used cowpox virus, that is called variola vaccinae, to immunize children against smallpox, from which the term vaccine has been derived. Edward Jenner जो थे इन्होंने first vaccine को develop किया था, that is called smallpox vaccine. इन्होंने इस smallpox vaccine को develop करने के लिए cowpox virus का use किया था, जिसको हम variola vaccina भी बोलते हैं और इसी variola vaccina से नाम लिया गया है vaccine. Next is Louis Pasteur. Louis Pasteur is also called father of microbiology and he was the professor of chemistry in France. His studies on fermentation led him to take interest to work in microbiology. ये father of microbiology भी बोला जाता है इन्हें. ये chemistry के professor थे France में और इन्होंने एक फर्मेंटेशन पे स्टडी की थी, जिसकी वजह से इनका जो माइक्रोबायोलॉजी की तरफ इंटरेस्ट था वो और बढ़ गया. इनके जो कुछ कंट्रीब्यूशंस हैं वो ये हैं कि दैट ही प्रपोज द प्रिंसिपल ऑफ फर्मेंटेशन फॉर प्रिजर्वेशन ऑफ फूड. इन्होंने फर्मेंटेशन का जो प्रिंसिपल था उसको इंट्रोड्यूस किया था. नेक्स्ट इज द ही इंट्रोड्यूस द स्टरलाइजेशन टेक्निक्स एंड डेवलप स्टीम स्टरलाइजर, हॉट एयर ओवन, ऑटोक्लेव. जितने भी हम फिजिकल एजेंट्स पढ़ते हैं लाइक स्टीम स्टरलाइजर, हॉट एयर ओवन, ऑटोक्लेव, ये सब लुईस पाश्चर ने डेवलप किए थे. नेक्स्ट इज ही डिस्क्राइब द मेथड ऑफ पाश्चराइजेशन ऑफ मिल्क. एंड नेक्स्ट इज ही पोस्टुलेटेड द जर्म थ्योरी ऑफ डिसीज. जर्म थ्योरी ऑफ डिसीज जो था वो लुईस पाश्चर ने दिया था. एंड नेक्स्ट इज
लिक्विड मीडिया कॉन्सेप्ट, जो लिक्विड मीडिया कॉन्सेप्ट था यानी कि जो बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम न्यूट्रिएंट ब्रॉथ पे ग्रो कर सकते हैं, ये कॉन्सेप्ट भी लुईस पाश्चर ने ही दिया था। जर्म थ्योरी ऑफ डिसीज में क्या था कि ही स्टेटेड दैट डिसीज कैन नॉट बी कॉज्ड बाय बैड एयर और वेपर बट इट प्रोड्यूस्ड बाय द माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट इन द एयर। इन्होंने इस थ्योरी में दिखाया था कि पहले एक सोच थी कि हवा, अगर कोई बीमार हो गया तो लोग बोल देते थे कि गंदी हवा की वजह से ये बीमार हो गया, गंदी स्मेल की वजह से ये बंदा बीमार हो गया। तो लुईस पाश्चर ने बोला था कि ऐसा कुछ नहीं होता, एयर गंदी नहीं होती, बल्कि एयर में कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट रहते हैं जिनकी वजह से हमें डिसीज़ होती है, दैट इज़ कॉल्ड जर्म थ्योरी ऑफ डिसीज़। नेक्स्ट इज़ ये लुईस पाश्चर की इमेज है, दिस इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इमेज, कंसनट्रेट ऑन इट। नेक्स्ट वी हैव इज जोसेफ लीस्टर। जोसेफ लीस्टर इज कंसिडर्ड टू बी द फादर ऑफ एंटीसेप्टिक सर्जरी। इन्हें फादर ऑफ एंटीसेप्टिक सर्जरी कहा जाता है। ही हैड ऑब्जर्व दैट पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शंस वर ग्रेटली इंट्रोड्यूस्ड बाई यूजिंग डिस इन्फेक्शंस। जितने भी पोस्ट ऑपरेटिव यानी कि जो ऑपरेशन के बाद होने वाले इन्फेक्शंस हैं उनको हम रोक सकते हैं विद द यूज़ ऑफ डिस इन्फेक्शंस, विद द यूज़ ऑफ स्टरलाइज्ड इक्विपमेंट्स, इंस्ट्रूमेंट्स और बाय क्लीनिंग द वुंड्स। दैट वॉज गिवन बाय द जोसेफ लीस्टर, इसलिए इन्हें हम फादर ऑफ एंटीसेप्टिक सर्जरी भी बोलते हैं। नेक्स्ट इज अवर फेवरेट साइंटिस्ट, दैट इज रॉबर्ट कॉच। सो फर्स्ट थिंग, रॉबर्ट कॉच प्रोवाइडेड रिमार्केबल कंट्रीब्यूशंस टू द फील्ड ऑफ माइक्रोबायोलॉजी। ही वॉज अ जर्मन जनरल प्रैक्टिशनर। हिज कंट्रीब्यूशंस आर एज फॉलोज। ही इंट्रोड्यूस सॉलिड मीडिया फॉर कल्चर ऑफ बैक्टीरिया। सबसे पहले जो सॉलिड मीडिया था वो हमें रॉबर्ट कॉच ने दिया था। इनकी वाइफ हैसी, इनकी वाइफ जो थी हैसी, उन्होंने इनको सजेस्ट किया था टू यूज़ अगार एज सॉलिडिफाइंग एजेंट। ही ऑल्सो इंट्रोड्यूस द मैथड ऑफ आइसोलेशन ऑफ बैक्टीरिया इन प्योर कल्चर। नेक्स्ट इज ही डिस्कवर्ड बैक्टीरिया लाइक एंथ्रेक्स बेसिलाई, ट्यूबरकल बेसिलाई। Another thing is Koch phenomena. Robert Koch observed that guinea pig already infected with tubercle bacillus developed a hypersensitivity reaction when injected with tubercle bacilli or its protein. इन्होंने देखा था कि एक guinea pig है, ठीक है, उसको पहले ही infection हो रखा है tubercle bacillus की वजह से। अब उन्होंने क्या किया, उसके अंदर फिर से एक ट्यूबरकल बेसिलस के प्रोटीन को या फिर ट्यूबरकल बेसिलाई को इनोकुलेट कर दिया, जिसकी वजह से वहाँ पे उस गिने पिग में हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस देखने को मिली। इस चीज़ को हम कॉच फेनोमेनन बोलते हैं। नेक्स्ट इज कॉच पोस्टुलेट। कॉच पोस्टुलेट्स में हम पढ़ते हैं, रॉबर्ट कॉच हैड पोस्टुलेटेड दैट माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैन बी एक्सेप्टेड एज द कॉजेटिव एजेंट ऑफ एन इन्फेक्शियस डिसीज Only if four criteria are fulfilled. इन्होंने बोला था कि जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं उनको हम तभी मानेंगे कि वो कॉजेटिव एजेंट हैं, यानी कि वो कोई डिसीज़ कर रहे हैं, तभी ये प्रूफ होगा अगर वो इन फोर क्राइटेरियाज को फुलफिल करेगा। फर्स्ट क्राइटेरिया इज द माइक्रो ऑर्गेनिज्म शुड बी कॉन्स्टेंटली एसोसिएटेड विद द लीजन ऑफ डिसीज़। जो भी अगर किसी इंसान में कोई डिसीज़ है तो वो क्या करे, सिम्टम्स शो करे, वो लीजन्स प्रोड्यूस करे। फर्स्ट क्राइटेरिया यह था कि अगर किसी को डिसीज़ है तो उसमें लीजन्स दिखने चाहिए। सेकंड क्राइटेरिया था, इट शुड बी पॉसिबल टू आइसोलेट द ऑर्गेनिज्म इन प्योर कल्चर फ्रॉम द लीजन ऑफ डिसीज़। अब ये था कि जो लीजन हमें दिख रहा है, ठीक है, उससे हम क्या कर सके, उस लीजन को लें, उसका लीजन का स्वैब वगैरह या कुछ भी लें, ठीक है, फिर उसको हम एक प्योर कल्चर पे यानी कि कल्चर मीडिया पे ग्रो करवा पाए, वहाँ पे ग्रोथ आए। ये था सेकंड क्राइटेरिया। थर्ड क्राइटेरिया था, द सेम डिसीज़ मस्ट बी रिजल्ट व्हेन द आइसोलेटेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज इनोकुलेटेड इनटू सुटेबल लेबोरेटरी एनिमल। इसका मतलब था कि अभी हमने कल्चर मीडिया पे ग्रो करवा लिया, थर्ड स्टेप है कि अब हमने क्या करना है, जो कल्चर मीडिया पे हमारी ग्रोथ आई है उसे हमने एक लेबोरेटरी एनिमल में इनोकुलेट करना है, और उस एनिमल में भी सेम डिसीज़ प्रोड्यूस होनी चाहिए, सेम सिम्टम्स प्रोड्यूस होने चाहिए जो हमें पहले वाले में दिख रहे थे। फोर्थ थिंग इज़ दैट इट शुड बी पॉसिबल टू री आइसोलेट द ऑर्गेनिज्म इन प्योर कल्चर फ्रॉम द लीजन प्रोड्यूस इन द एक्सपेरिमेंटल एनिमल।
अब एक्सपेरिमेंटल एनिमल में हमने इनोकुलेट कर दिया तो उसकी बॉडी में भी लीजन्स प्रोड्यूस होने चाहिए। अब वो लीजन्स को हम फिर से प्योर कल्चर में इनोकुलेट करेंगे, आइसोलेट करेंगे, उस प्योर कल्चर में उसे फिर से उसकी ग्रोथ देखेंगे और वहाँ पे उसकी ग्रोथ एज इट इज सेम आनी चाहिए जो पहले वाले कल्चर मीडिया में हमें दिखी थी। तो ये फोर क्राइटेरिया थे, यानी कि फोर कॉच की पोस्टुलेट्स थी जिनको इन्होंने दिया था कि अगर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस क्राइटेरिया को फुलफिल करता है तो वो हम उसे क्या बोलेंगे कि ये डिसीज़ कॉज कर सकता है। नेक्स्ट थिंग इज़ दैट लेकिन कुछ बैक्टीरियाज के केस में जो ये पोस्टुलेट्स है ये अप्लाई नहीं किए जा सकते, फॉर एग्ज़ाम्पल माइकोबैक्टीरियम लेप्री के केस में और निजीरिया गुनेरिया के केस में, यहाँ पे ये जो कॉच पोस्टुलेट्स हैं ये अप्लाई नहीं होते। नेक्स्ट थिंग इज़ दैट हेयर द इमेज ऑफ कॉच इज़ गिवन। नेक्स्ट इज़ पॉल एर्लिक, ही वॉज द फादर ऑफ कीमोथेरेपी। ही रिपोर्टेड एसिड फास्ट नेचर ऑफ ट्यूबरकल, इन्होंने सबसे पहले जो ट्यूबरकल यानी कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस का जो एसिड फास्ट नेचर था वो सबसे पहले पॉल एर्लिक ने देखा था। इसमें एक फिनोमिना है, एर्लिक फिनोमिना को इन्होंने प्रपोज किया था, दैट इज आर टॉक्सिन एंड एंटी टॉक्सिन इंटर रिएक्शन। वो क्या है, एक टॉक्सिन और एंटी टॉक्सिन का इंटरेक्शन है, दैट इज कॉल्ड एर्लिक फिनोमिना। नेक्स्ट इज दे प्रपोज साइड चेन थ्योरी फॉर एंटीबॉडी प्रोडक्शन। फोर्थ इज कीमोथेरेपी, तो ही डिस्कवर्ड साल्वर्शन। साल्वर्शन क्या है, एक आर्सेनिकल कंपाउंड होता है जिसे हम मैजिक बुलेट भी कहते हैं। इट वॉज द फर्स्ट इफेक्टिव मेडिसिनल ट्रीटमेंट फॉर सिफिलिस, ये पहला एक इफेक्टिव मेडिसिनल ट्रीटमेंट था सिफिलिस का, ठीक है। इसीलिए इन्हें हम, जो कि हमें किसने दिया था, पॉल एर्लिक ने दिया था, इसलिए इन्हें हम कीमोथेरेपी, फादर ऑफ कीमोथेरेपी बोलते हैं। नेक्स्ट हेयर इज़ द इमेज ऑफ पॉल एर्लिक गिवन।